जैसा कि आप सबको पता है कि आज शनिवार है और प्रत्येक शनिवार को हम लोग मुख्यमंत्री विद्यालय सुरक्षा कार्यक्रम के तहत सुरक्षित शनिवार का कार्यक्रम करते हैं। तो आज सुरक्षित शनिवार का विषय है निमोनिया से होने वाले खतरे एवं बचाव, सर्दी, खांसी, जुकाम से होने वाले खतरे एवं बचाव, आंख एवं त्वचा संक्रमण एवं चेचक से खतरे और बचाव। तो इसके बारे में आज सभी बच्चों को जानकारी हासिल करनी है। तो सबसे पहले निमोनिया के बारे में बात करते हैं कि यह बीमारी किसी भी आयु वर्ग के लोगों को हो सकती है, लेकिन निमोनिया से बच्चे ज्यादा प्रभावित होते हैं। भारत में प्रत्येक घंटे में निमोनिया से 45 बच्चों की मौत हो जाती है, प्रत्येक घंटे में। करीब हर मिनट में हमारे देश में एक बच्चा निमोनिया का भेद चढ़ जाता है। इसलिए समय रहते निमोनिया का इलाज बहुत ही जरूरी है। निमोनिया एक तरह का इन्फेक्शन है। यह इन्फेक्शन तब होता है जब लंग्स यानी फेफड़ा में हवा की थैली बन जाती है, जिसमें मवाद या कोई तरल पदार्थ भर जाता है। ऐसा होने पर आपका खून में पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंचता है और सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। निमोनिया के लक्षण कैसे हम पहचाने कि इस बच्चे को निमोनिया हो गया है, कि इसके क्या लक्षण होते हैं। तो निमोनिया का लक्षण है सांस लेते समय सीने में दर्द होना, कफ आते समय भी सीने में दर्द होना, थका हुआ महसूस करना, भूख न लगना, बुखार आना, पसीना आना, ठंड लगना, चक्कर आना, उल्टी आना, पेट खराब होना, ये सारे निमोनिया के लक्षण होते हैं। निमोनिया से हम कैसे बचें? तो घर के अंदर या आसपास साफ सफाई का पूरा ख्याल रखना है। संपूर्ण टीकाकरण करना है। इसके जो टीके लगते हैं न्यूकोकल, मेनिंगोकोकल टीके का नाम है। HIV, डिप्थीरिया, काली खांसी, ये सारे टीके हैं जो बच्चों को लगवाना चाहिए। 2 साल से छोटे बच्चों और 65 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को यह टीका लगवाना चाहिए। छोटे बच्चों का खास ख्याल रखना है, उन्हें सर्दी से बचाना है। अगर किसी को भी खांसी हो जाती है तो जब भी मान लो किसी को खांसी हो गया, अगर खांसते हैं या छींकते हैं तो मुंह में रुमाल रख करके छींकना चाहिए, क्योंकि उससे जो वायरस या बैक्टीरिया
निकलता है, छींकने पर वह हवा में आ जाता है और वही दूसरे के शरीर में चला जाता है सांस के द्वारा। तो इस बात का हम लोग ध्यान रखेंगे। अब है दूसरा, आंखों का संक्रमण। आंख का संक्रमण एक आम समस्या है। आंखों में संक्रमण मुख्य रूप से बैक्टीरिया, विषाणु या फंगस के कारण होता है। संक्रमण आंख के किसी विशेष भाग में हो सकता है और या किसी एक आंख को भी या दोनों आंख को भी प्रभावित कर सकता है। तो समय रहते जो है इसका देखभाल या सही तरीके से इसका ख्याल रखना बहुत जरूरी है। आंखों में संक्रमण का क्या कारण हो सकता है? आंख में जो संक्रमण आ जाता है, देखो ना, आंख जलन महसूस होता है और क्या आंखें लाल हो जाता है। तो ठीक से स्वच्छता नहीं रखने, आंखों की स्वच्छता नहीं रखने से ऐसा हो सकता है। लंबे समय तक कॉन्टैक्ट लेंस का हम उपयोग करते हैं, कोई लेंस का उपयोग करते हैं, तो उसमें भी आंखों में संक्रमण हो सकता है। अपने चेहरे या आंखों के लिए किसी संक्रमित टिश्यू पेपर या तौलिए का इस्तेमाल करना चाहिए। या ये ध्यान रहे कि आंख को हाथ से कभी या उंगली से छूना नहीं चाहिए, क्योंकि कुछ भी लगा हुआ हो सकता है जिससे हमारा आंख संक्रमित हो सकता है। आंख में चोट लगने से भी ऐसा हो सकता है। आंखों के संक्रमण के लक्षण, पलकों को छूने पर दर्द महसूस होना, मतलब सर हमारा आंख संक्रमित हो चुका है, इसके क्या लक्षण हो सकते हैं? अगर हम आंख को छूते हैं या पलक को छूते हैं तो दर्द महसूस होता है। आंख से पीले या हरे रंग का या रंगीन पदार्थ आना, आंखों की पलकों व पलकों के पास पपड़ी जमना, पलक में जो है आंख में पपड़ी भी जमता है, तो समझ सकते हैं कि वह आंख संक्रमित हो सकता है। धुंधला दिखाई देना, तेज रोशनी में आंख में दर्द आना, आंख में जलन महसूस होना, ये सारे आंख के संक्रमण के लक्षण हैं। आंखों के संक्रमण से अब हम कैसे बचें? इससे बचाव का क्या तरीका है? तो अपने तौलिए, तकिए और रुमाल जैसे व्यक्तिगत कपड़ों को किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। जिस चीज का हम यूज करते हैं, रुमाल का, तौलिया का, तो वह किसी दूसरे को वह चीज यूज करने के लिए नहीं देना चाहिए। अपनी आंख को हमेशा तेज हवा और धूल से बचाकर रखना चाहिए। अपने आंखों को अच्छे से और बार बार धोते रहना चाहिए। आंखों से अपनी उंगली से अपनी आंखों को कभी नहीं रगड़ना चाहिए। अपनी आंख को किसी उत्तेजक पदार्थ के संपर्क में नहीं आने देना चाहिए, जैसे केमिकल वाला धुआं हुआ, सिगरेट का धुआं, प्रदूषण युक्त धुआं का प्रभाव आंख में नहीं पड़ना चाहिए। उससे हमारा आंख
संक्रमित हो सकता है। अपने चेहरे और आंखों को नहीं छूना चाहिए। अब है त्वचा संक्रमण। आप लोग एक बात का अनुभव कीजिए कि अभी जो हमें काम करने की क्षमता है, हम 10 साल पहले जो हमारे पूर्वज थे, हमारे अनुसार उनको दुगना काम करने का क्षमता था। अगर 20 साल पहले 25-30 साल पहले की बात करते हैं तो उनसे ज्यादा, उससे भी दुगना जो है काम करने का उनको क्षमता था। तो इससे पीछे क्या कारण है? हम लोग शारीरिक परिश्रम नहीं करते, शारीरिक परिश्रम नहीं करते हैं। हम लोग खाते हैं, जो ऊर्जा लेते हैं, चावल खाते हैं, रोटी खाते हैं, आलू खाते हैं, उस अनुसार हम उस ऊर्जा को खर्च नहीं कर पाते हैं। वह हमारे शरीर में स्टोर हो जाता है, जो त्वचा रोग का कारण बनता है। त्वचा रोग होता है, त्वचा का संक्रमण होता है। तो त्वचा का संक्रमण जो बैक्टीरिया, फंगस, वायरस या परजीवी की वजह से होता है। त्वचा नमी और पानी के संपर्क में सबसे ज्यादा आती है। ऐसे में स्किन इंफेक्शन का खतरा बढ़ जाता है और कई बार त्वचा में खुजली के साथ लालिमा और त्वचा का गलना जैसी समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती हैं। अब है त्वचा संक्रमण के कारण। संक्रमण, त्वचा में जो संक्रमण हो जाता है, खुजली हो जाता है, बिनाई हो जाता है, या लाल लाल चिट्टी जैसा दाग हो जाता है, इसके ये होने के क्या कारण हो सकते हैं? तो त्वचा संक्रमण एक आम समस्या है, परंतु अगर समय से इसका इलाज न किया जाए तो एक गंभीर रूप ले सकता है। त्वचा संक्रमण भले ही त्वचा पर पड़ने वाले लाल चकत्तों जैसा होता है, परंतु इसका प्रभाव काफी खतरनाक साबित हो सकता है। यह रोग सिर्फ त्वचा ही तक सीमित नहीं है, बल्कि उत्तर, हड्डियों और शरीर के सभी अंगों को प्रभावित करने की क्षमता रखता है। क्या लक्षण है त्वचा संक्रमण का? त्वचा में लाल रंग के पेचेस होना, प्रभावित क्षेत्रों पर सफेद चूड़ी की तरह निकलना, लाल लाल चिट्टी जैसा त्वचा में निकल जाता है, या त्वचा में पपड़ी जमना, खाल उतरना, त्वचा का लाल होना, ये सारे त्वचा संक्रमण के लक्षण हैं। तो अब हमें त्वचा संक्रमण नहीं हो, इससे कैसे बचें? तो इसके लिए ऐसी चीजों से दूर रहना है जिससे जो है हमारा त्वचा दूषित हो सकता है। तौलिए, साबुन, रेजर, टूथब्रश और अन्य पर्सनल चीजों को अन्य लोगों के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। घर में भी जिस ब्रश को आप करते हैं वह ब्रश कोई दूसरा नहीं करे। जिस साबुन को आप लगाते हैं आपके परिवार में कोई दूसरा नहीं लगाए, ये प्रयास करना चाहिए। जो सामान आप यूज करते हैं, उपयोग में लाते हैं, कोई दूसरा उसका उपयोग ना करे। इस बात का आप लोग ख्याल रखें। नहाने के दौरान इस्तेमाल किए गए तौलिया को फिर से उपयोग करने से पहले धो लेना चाहिए। तो स्किन इंफेक्शन से बचाव करने में मुख्य रूप से त्वचा को साफ रखना और चोट आदि लगने से बचाना शामिल है।
संक्रमण का एक और है चेचक। चेचक का नाम सुना है? सुना हो? क्या कहते हो? घर में ऐसे बोला जाता है कि माता हो गया है, गोटी हो गया है, बड़ी माता हो गया है, छोटी माता हो गया है। तो यह चेचक है, पॉक्स कहा जाता है। तो यह भी त्वचा संक्रमण से ही उत्पन्न होता है। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अपनी साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। अगर हम साफ सफाई पर विशेष ध्यान रखेंगे तो बीमारी हमसे कोसों दूर रहेगा। ये बात ध्यान रखेंगे। हमेशा जो है साबुन से हाथ धोने का प्रयास करेंगे। कोई भी चीज खाते हैं या कोई चीज छूने या खाने वाला सामान जब भी हम यूज करते हैं खाने के लिए, उससे पहले साबुन से हाथ धो लेना है। अगर ऐसा करते हैं तो बीमारी जल्दी हमको पकड़ नहीं सकता। ठीक है, इस बात का हम लोग ख्याल रखेंगे और अपने शरीर की साफ सफाई रखेंगे। जितनी बातों को आप लोगों को बताया गया, वो सारी बातें अपने परिवार में भी बताएंगे, समूह के बीच इस बात को शेयर करेंगे ताकि और लोग भी जान सके। ठीक है, चलिए धन्यवाद।